जय हिंद, नमस्कार साथियों। आप सभी का एक बार फिर से वेलकम। आप सभी को राधे राधे, जय श्री राम। फ्रेंड्स, मैं आपके लिए ये वीडियो इसलिए लेकर आया हूँ, अगर आपका भी सीआरपीएफ एचसीएम जो मिनिस्ट्रियल की पोस्ट में अगर आपका नाम आया हो, तो जो उसके मेडिकल और उसका डीवी और पीएचडी जो चल रहा है, अगर उसमें अभी आपका होना बाकी हो तो उसके रिलेटेड मैं जानकारी लेकर आया हूँ, क्योंकि ये मेरा हो चुका है। सबसे पहले हम बात करते हैं इसमें टाइपिंग एक बहुत बड़ा फैक्टर है। अगर टाइपिंग आप क्लियर कर लेते हैं इसमें, तो बाकी आपकी मतलब 80% जो संभावना हो जाती है कि आप सिलेक्शन मतलब पूरा आपको वर्दी मिल जाएगी। 20% ना के बराबर चांस रहते हैं। अगर आप बाई चांस कुछ मेडिकल में मिस्टेक निकलती हो तो ही आप बाहर होंगे, अन्यथा आप बिल्कुल सिलेक्शन के बहुत करीब हो जाएंगे। तो इसी को लेकर है कि सबसे पहले आप टाइपिंग अगर आपकी अच्छी आ रही है, तो अगर आपने अभी तक टाइपिंग शुरू नहीं की है तो अभी मुश्किल हो सकता है, लेकिन आप पहले से टाइपिंग कर रहे हैं और अभी आपके पास कुछ दिन और है, तो आप टाइपिंग में सबसे पहले जो है आप अपना मैटर घर पे जो टाइपिंग बाबा सॉफ्टवेयर है उसका मैटर निकलवा कर, वो जैसा मैटर टाइपिंग बाबा में दे रखा है वही, मतलब ऐसा डिट्टो नहीं कह सकते लेकिन सेम कॉपी कह सकते हैं, दूसरे वर्ड के साथ सेम कॉपी कह सकते हैं अपन, वही मैटर आपको वहाँ प्रोवाइड किया जाएगा। और जिसके बाद अगर आप यहाँ स्पीड उसमें अच्छी लेकर जाएंगे तो आपका 101% है कि आप निकल जाए। लेकिन वहाँ आपको कुछ बातों का ध्यान रखना होगा, जो इस प्रकार है कि आप वहाँ बिल्कुल भी नर्वस नहीं होंगे। एग्ज़ाम के समय आपको पता है प्रेशर बहुत रहता है। ऑब्वियसली अगर अपन 10th का एग्ज़ाम हो गया, 12th का हो गया, हर एग्ज़ाम के पहले हर स्टूडेंट नर्वस होता है। ये उसकी फितरत है, ये उसका गुण है, ये उसके अंदर इमोशन क्रिएट होता है, ये एक हार्मोन निकलता है, वो रिलीज़ होता है। और अपना मैंने वहाँ जो सिचुएशन फेस की, अपने आप हाथ काँपने लगते हैं, कितना ही कंट्रोल करो, लेकिन आप बिल्कुल शुरुआत में 3 मिनट बिल्कुल स्लो टाइपिंग करना। आप बिल्कुल भी एरर नहीं करोगे तो आपका कॉन्फिडेंस हाई लेवल पर रहेगा, और वो हाई लेवल का जो कॉन्फिडेंस रहेगा आपको कि बिल्कुल भी एरर नहीं की मैंने शुरू में, तो वही आपको अंत तक बिल्कुल लास्ट तक लेके जाएगा और आप बिल्कुल क्वालिफाई कर सकते हैं। बहुत कम बच्चे क्वालिफाई हो रहे हैं, मतलब कह सकते हैं 50 में से 1 और 2 का रेशो भी देखा है मैंने। 5-6 बच्चे मुश्किल से मिल रहे हैं, 1 और 2 का रेशो मैंने देखा है। तो आप बिल्कुल भी चिंता ना करें। आप अगर आपकी अच्छी टाइपिंग है तो आप अपना सिलेक्शन श्योर समझें। तो यही कुछ बातें थी जो मुझे आपको बताना थी, इसी के कारण मैंने ये वीडियो बनाया। और जो भी कुछ आपके डाउट हो, मैं वहाँ की जो क्लिप है कुछ लेकर भी आया हूँ। जब हम वहाँ शुरुआत में एंट्री कर रहे थे गेट पर, उसका भी जो लाइन बनवा के लाइन वाइज उन्होंने काउंटिंग वाली जो पहनाई थी, वो पूरा उसका मेरे पास वीडियोग्राफ पूरा है, उसकी शॉर्ट क्लिप वो भी बना के लाया हूँ। वो आपको मैं इसी वीडियो में आपको साइड में दिखा दूँगा। और जिसके बाद वहाँ जो स्टाफ रहता है बहुत कोऑपरेटिव रहता है, बिल्कुल आपसे बहुत ही हम्बल व्यवहार करेगा और कोई भी आपको दिक्कत नहीं देगा। हमें तो जैसे ही हमने एंट्री गेट पे एंटर किया, वहाँ बसें खड़ी थी 2 सीआरपीएफ की, उसमें बिठा दिया गया है और फिर अंदर चले गए थे हम। और आगे जो नेक्स्ट प्रोसेस था वो ये था कि बस बैठा के लिया गया और 50-50 के जो स्टूडेंट के हैं वो बैच बना लिए गए थे। लगभग 600 स्टूडेंट को बुलाया था, लेकिन मात्र 110 स्टूडेंट ही प्रेजेंट थे वहाँ पर। तो ये रेशो रहा है, बहुत ही कम लोग सेलेक्ट हो रहे हैं। सो कि सबसे बड़ी प्रॉब्लम है टाइपिंग, और टाइपिंग अगर आपकी अच्छी है तो आप 101% ये आपका सिलेक्शन पक्का है। तो जो भी आपका डाउट हो बिल्कुल आप पूछ सकते हैं बेझिझक। मैं कोशिश करूँगा कि आपका हर एक क्वेश्चंस का आंसर मैं दे पाऊँ, और आप बिल्कुल बेझिझक पूछ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और बाकी जो भी डाउट होगा मैं आपको कमेंट करके रिप्लाई दूंगा या वीडियो बनाकर भी, जो भी आप कहेंगे। तो मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को जय श्री राम, जय हिंद, नमस्कार।